ये देखने में जितना आपको छोटी सी चीज़ लग रही है, ये एक रबड़ का गुटका है, ये बिल्कुल दिखने में बहुत छोटा, लेकिन ये बहुत बड़ी परेशानी को इससे आपको निजात दिला सकता है। अगर आपके पास हीरो की 100 सीसी की जितने भी जैसे स्प्लेंडर, एचएफ डिलक्स ये बाइकें हो गई, इनके अंदर टाइमिंग चेन की अगर हल्की-हल्की आवाज़ आ रही है, तो एक बार आप इस रबड़ को चेंज करवा लीजिए मैकेनिक से, आपकी टाइमिंग चेन की आवाज़ जड़ से ख़त्म हो जाएगी। हर बार टाइमिंग चेन डलवाना ही प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता, कई बार इस रबड़ का भी उसके अंदर एक अहमियत होता है। तो आप ये रबड़ चेंज करवा लो, आपकी ख़ासियत इस रबड़ की यही है कि आपकी टाइमिंग चेन की जो आवाज़ है उसको रोक देगा और आपका साउंड एकदम क्लियर रहेगा।